बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है रब्बे जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुज़म्मिल बिन रियाज़ आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं MZ ऑटोज़ रिपेयर। आज की हमारी वीडियो एक सुजुकी एवरी जापानी कैरी डब्बा है, इसके ऊपर है। ये 17 मॉडल गाड़ी है। गाड़ी बिल्कुल न्यू लश कंडीशन में अभी आई है, भाई ने इंपोर्ट की थी। तो ये भाई बता रहे थे कि जब हम गाड़ी लेके आ रहे थे तो इस गाड़ी के गियर काफ़ी हार्ड लग रहे थे। ये गाड़ी मैनुअल ट्रांसमिशन है, ठीक है जी, 4x4 है और इसका मैनुअल गियर है, ऑटोमेटिक गियर वाली नहीं है। तो कह रहे थे जी इसके गियर काफ़ी हार्ड लग रहे थे। उसके बाद इसका क्लच भी पूरा काम नहीं करता था, मतलब कि क्लच प्रेस करते थे जब पूरा नीचे, यानी गाड़ी गियर में डाली और क्लच प्रेस करते थे, गाड़ी फिर भी आगे को चलने को करती थी गाड़ी को, हालांकि डिसंगेज हो जाना चाहिए इंजन से। तो ये देखिए, इसके आपको सबसे पहले गियर चेक करवाते हैं कि गियर इसके काफ़ी हार्ड लगते थे, ठीक है। तो अब तो जब ये गाड़ी हमारे पास लेके आए हैं बिल्कुल एंड हो चुका था, ये सही तरीके से काम ही नहीं कर रही थी। तो ये इसकी आवाज़ सुने, ये देखें, ये गाड़ी जब हम स्टार्ट करके ये देखें क्लच पे पाँव रखते हैं तो ये देखें कैसे आवाज़ करता है, ठीक है जी। तो ये ज़ाहिर है ये आवाज़ क्लच बेरिंग की हो सकती है। तो गाड़ी जो है इसके नीचे आपको जाके दिखाते हैं एक दफ़ा। ये हम डग पे लगा के हम गाड़ी के नीचे आ गए। तो यहाँ पर जो है ये वाला इसके क्लच 4 का कवर है, इसको हटाते हैं और हटाकर आपको दिखाते हैं इसके अंदर। ये क्लच 4 के इसके साथ लगा होता है बेरिंग, और ये सुने आवाज़ इसकी, ये देखिए दोबारा ये काफ़ी ज़्यादा शोर कर रहा है और हमें इसके क्लच बेरिंग पर ही जो है वो शक है कि उसकी वजह से सारा काम ख़राब हुआ है। तो खैर गाड़ी कर ली है बंद, और ये देखें आपको अंदर फोकस करके दिखाते हैं कि ये देखें आप कुछ ये वाला जो है ना, ये कुछ पिघला हुआ इसके अंदर नज़र आ रहा है। लगता तो यूँ था कि जैसे इसकी क्लच प्लेट जो है ना वो बिल्कुल एंड हो गई है, ख़राब हो गई है। वो सामने बेरिंग नज़र आ रहा है, वो काफ़ी हीट की वजह से ना देखें उसका कलर जैसे मेटल का चेंज हो जाता है वो भी, और साथ इसके कोई ब्लैक सी चीज़ है वो पिघली हुई भी है, कोई चीज़ मेल्ट हो गई है। तो सबसे पहले हमने इस गाड़ी का जो है वो गियर खोला है। वीडियो थोड़ी सी शॉर्ट की है ताकि आपको थोड़े टाइम में जो है वो फॉल्ट देखने को मिल जाए कि कैसे क्लियर हुआ, क्या चीज़ ख़राब थी। तो इस गाड़ी का गियर हमने नीचे उतार लिया है। अच्छा, ये गाड़ी 4x4 थी, सिर्फ रियर व्हील नहीं थी। तो ये देखें इसकी फिंगर प्लेट जो है, प्रेशर प्लेट जिसे कहते हैं, उसका क्या हाल हुआ है। उसकी फिंगर जो है ना वो काफ़ी डैमेज हो चुकी हैं। उसके ऊपर जो था ये देखें, ये काफ़ी गहरे कट से आ गए हैं, और ये हुआ है जी क्लच बेरिंग की वजह से, ठीक है जी। ये अगर समझ लें कि 1.5 mm मोटी है ना इसकी फिंगर, तो इसमें से 0.5 mm जो है यानी आधा मिलीमीटर तकरीबन वो कट आ चुका है। और ये चीज़ें भी इसके अंदर कुछ ये पिघला हुआ सा कुछ नज़र आ रहा है, ठीक है जी। ये देखें काफ़ी इसकी फिंगर्स डैमेज हो चुकी हैं, और ये गाड़ी उन्होंने चलानी है कमर्शियल तौर पर। ये देखिए जी, सारे फसाद की जड़ ये वाला बेरिंग था, इस बेरिंग की वजह से काम ख़राब हुआ है। ये बेरिंग आपको बाहर निकाल कर दिखाते हैं कि इसकी, ये देखिए अंदर से वो प्लास्टिक की जो कोन होती है वो भी पिघल चुकी है बिल्कुल। ये देखें ये उसी की है जो हमें लग रहा था कि शायद कोई क्लच प्लेट वगैरह का बरादा सा बन चुका है, ठीक है जी। तो इस बेरिंग की वजह से अब हुआ ये है कि इसकी बेरिंग की जो अंदर वाली लोहे की कोन होती है वो बिल्कुल फारिग हो गई है। और ये देखें बेरिंग की कंडीशन, और उस कोन ख़राब होने की वजह से जो है वो क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट पूरा प्रेस नहीं हो पा रही थी, जिसकी वजह से क्लच अपना काम पूरा नहीं कर रहा था। और ज़ाहिर है जब क्लच पूरा नीचे नहीं जाएगा, न्यूट्रल नहीं होगा, तब तक अगला गियर जो है वो सही तरह से नहीं लगेगा, ठीक है जी। इसकी खैर हम क्लच प्लेट प्रेशर प्लेट भी उतार कर देखेंगे कि उसका कितना नुकसान हुआ है, क्योंकि फ़िंगर तो इसको काफ़ी इसकी डैमेज हो चुकी है। तो ये क्लच प्लेट फिंगर प्लेट हमने उतार ली है नीचे। फ्लाई व्हील जो है वो नीचे से बच गया है। ये बेरिंग भी इसका ठीक है, शाफ्ट का जो है हेल्पर होता है। तो खैर भाई ने जो है वो क्लच प्लेट जो प्रेशर प्लेट पूरा सेट इन्होंने नया ला के हमें दिया है, ठीक है जी। कह रहे थे कि वही लगाना है। ये इसकी पुरानी क्लच प्लेट है, ठीक है जी। ये तकरीबन ठीक है फिर भी। तो खैर भाई ने क्लच बेरिंग और फिंगर प्लेट और क्लच प्लेट तीनों चीज़ें बिल्कुल डिब्बा पैक और जेन्युइन जापानी ला के दी थी कि ये डालें। ये तकरीबन 3 चीज़ें, क्लच प्लेट, फिंगर प्लेट और उसके अलावा ये क्लच बेरिंग जो है ये देखें बिल्कुल मेड इन जापान। ये तकरीबन 13.5 से 14,000 रुपये में मिली थी उन्हें शायद ये चीज़ें, ठीक है जी। ये बिल्कुल डिब्बा पैक उन्होंने प्लेट लगवाई है। कह रहे थे कि जी हमने कमर्शियल चलानी है, क्योंकि वो प्लेट पहले वाली भी चल सकती थी अगर गाड़ी की चलाई थोड़ी बहुत हो, लेकिन जब कमर्शियल चलनी होती है गाड़ी तो आपको पता है कमर्शियल में फिर हल्की चीज़ नहीं चलती, इसलिए उन्होंने रिस्क नहीं लिया। वो कह रहे थे जी हमने लॉन्ग ड्राइव पे जाना होता है, हमें अच्छा काम चाहिए, तो वो सेट पूरा नया लेके आए हैं, बहुत अच्छी बात है। ये प्लेट हमने कर दी है फिट, कंपनी आपको दिखा देंगे स्क्रीन पर।
ये वाली जो कंपनी है, ठीक है जी। अगर जेन्युइन चाहिए हो तो यही डाला करें। और ये गाड़ी हो गई है फिट माशाल्लाह। देखें गाड़ी 4x4 है, हालांकि ये छोटी गाड़ी है। तो गाड़ी ये आपको चेक करवाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह फ़िट हो चुकी है। और ये गाड़ी हमने कर ली है जी स्टार्ट। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल ये देखें गाड़ी का पेडल प्रेस करने से कोई आवाज़ नहीं है माशाल्लाह। गाड़ी बिल्कुल सेट हो चुकी है, ठीक है जी, कोई इसमें आवाज़ नहीं है। ये जो है रिकॉर्डिंग मैंने की हुई थी, लाइव की है, उसमें हमने ना साउंड म्यूट नहीं किया ताकि आपको सुन सके। इसके गियर भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो गए हैं, ठीक है जी। 1 2 3 4 5 और रिवर्स बिल्कुल गियर अल्हम्दुलिल्लाह लग रहे हैं। पहले स्टार्ट गाड़ी में गियर नहीं लगते थे, ठीक है जी। आवाज़ भी ख़त्म हो गई है और गाड़ी हो गई है बिल्कुल फिट। अगर कोई सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा उसका रिप्लाई करूं। अगर रिप्लाई ना आए तो आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप पर भी लाइव कॉल भी कर सकते हैं। 034278722149 ये मेरा नंबर है। तो उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।